पानी लैन का इधर काम नहीं, इधर छत्तां वाले कंक्रीट भर देंगे जाल जा बन के। अस्सलाम वालेकुम, की हाल है दोस्तों? ठीक है, उम्मीद करता सारे दोस्त ठीक होंगे। वेलकम हो गया सारे दोस्तों न्यू वीडियो में। अज असीं आए हैं जी इधर काम का पता कर कंस्ट्रक्शन का काम चलन डया, पता करने दिखाने की हिसाब किताब। A few moments later. उधर चलिए, इधर दी इस साइड दी लंघ जाने। चलो इधर बैक साइड दी चलते हैं। इत्थों जिथे काम करन डा इत्थों ही लंघ जाने। इत्थों कदे देखी उत्तों कुछ है ना आप वो सिर च किधर पानी वो देख जगह ही लंघ जाने ने, पानी है वापसी हो जाए, पानी है तो वापसी मुड़ जावांगे। किथे है तो पानी जी बारिश का मेरा ख्याल सारे ही होना। फिर आजा होर किस साइड दी होने इधर वापसी जा। मैं तो तां ही कह रहा उत्ते काम होन डया तो ध्यान नाल किते कोई सिर च शै ना आ गए बच्चे। कंक्रीट भर देंगे जाल जा बन के। इट्टां उट्टां वाला काम है नहीं तो बूक शूक। हाँ पहलों फोम लाउंदे आ उत्ते तार जी ला के, विच दे फोम आ ते उत्ते कंक्रीट लांदे अद्धी अद्धी इंची तकरीबन 1-1 इंची। ये दीवारां ने स्ट्रक्चर जा पहलों बना लेंदे कंक्रीट दा। चलिए उतो अगली साइड तो देख ला गुराह तो लंघ जाने। रौला तो पानी पूनी चाहिए ही। सिर्फ प्लस्तर होना रह गया, उन्होंने वो फटी मारी है, सिर्फ प्लस्तर होना, प्लस्तर होने के बाद रंग होना, वो क्या काम हो गया ना प्लस्तर कोई वो खाने आ छत्तां इदां दी उत्तों सीलिंग कर देनी है ना। हाँ ये तो कुछ बदरो उन्होंने पुछो जोड़ा और फीलिंग जी करता उन्होंने पुछ वो भी बंगला ही है ना। किसी ने पुछो उत्थे जाके हैं पानी तो बढ़ना पैना। JCB है JS दे कोल चलिए पता करना इतने वर्करां दी की तनख्वाह लगी है। हाँ चल पानी लैन का इधर काम नहीं, इधर छत्तां वाले आ कंक्रीट जी पाउणगे। चलिए उधर वापसी होना के पता करते हैं, शायद को उधर पता लग जाएगा। एक बार यह मकान जो सारे तैयार होणगे ना बदरू सारे तैयार होणगे, उस तो बाद फिर ये सड़कों से काम करनगे। देख लेना इधर लभदे कि नहीं। हाँ